हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हम पढ़ेंगे ब्रीथ साउंड। ब्रीथ साउंड में हम देखेंगे कि जो साउंड्स हैं हमें किस किस कंडीशन में सुनाई देते हैं। इंस्पायरेटरी फेज ज़्यादा होता है, एक्सपायरेटरी फेज ज़्यादा होता है। चलिए शुरू करते हैं। जो ब्रीथ साउंड होते हैं बेसिकली हमने इनको दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। एक होते हैं नॉर्मल साउंड और एक होते हैं एबनॉर्मल साउंड। जो नॉर्मल साउंड होते हैं वो होते हैं ब्रोंकियल, ब्रोंकियोवेसिकुलर और वेसिकुलर। और जो एबनॉर्मल साउंड होते हैं वो होते हैं क्रैकल्स और फिर ईयर रेल्स। और एक होता है बेस साउंड, थर्ड रोंकाई, फोर्थ स्ट्राइडल, प्लूरल ड्रम। सबसे पहले पढ़ेंगे हम नॉर्मल साउंड। नॉर्मल साउंड में तीन है, इनको हम स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट है ब्रोंकियल साउंड। जो ब्रोंकियल साउंड होता है इसकी जो पिच होती है हाई होती है और लाउड, मतलब आपको तेज सुनाई देगा। लाउड और हाई पिच साउंड होता है। और ये जो ब्रोंकियल साउंड होता है वो एक्सपायरेटरी फेज में आपको सुनाई देगा। कौन सी फेज? जो एक्सपायरेटरी एक होती है इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी। जो एक्सपायरेटरी फेज होता है उसमें ब्रोंकियल साउंड हमको ज़्यादा, उसकी जो एक्सपायरेटरी फेज होती है उसकी ड्यूरेशन ज़्यादा होती है इंस्पायरेटरी के कंपेयर में। और जो ब्रोंकियल साउंड होता है हमें कहाँ सुनाई देगा? ट्रैकिया। कहाँ सुनाई देता है? ट्रैकिया। जैसे कि ये हमारा एक इंसान है, मेरी ड्राइंग पर मत जाना। यहाँ पर जो ट्रैकिया होती है, आप जब स्टेथोस्कोप रखेंगे तो जो ब्रोंकियल साउंड है यहाँ पर सुनाई देगा। अगर ये इफ़ हेयर इन एनी अदर लोकेशन सजेस्टिव ऑफ कॉन्सोडिलेशन। मगर अगर हमको ये ब्रोंकियल साउंड कहीं और सुनाई देगा तो मतलब ये समझ लेना कि कोई उस पर्सन को कोई प्रॉब्लम है। कॉन्सोडिलेशन का यहाँ पर मतलब क्या है कि अगर लंग में हमारा कोई या पस है, फ्लूइड है, अगर वो फिल हो जाता है या ब्लड फिल हो जाता है हम उसको कॉन्सोडिलेशन कहते हैं। वो हमने क्या पढ़ा कि कॉन्सोडिलेशन किसे कहते हैं? इफ़ अगर लंग्स में हमारा क्या फिल हो जाए, लंग्स में या तो ब्लड या फिर कोई पस या फिर कोई फ्लूइड, इनमें से कोई अगर फिल हो जाता है उसको हम कहते हैं कॉन्सोडिलेशन। तो ठीक है, हमने अगर ये ब्रोंकियल साउंड हमें कहीं और सुनाई दे रही है तो उसका हमें क्या मतलब हुआ कि वहाँ पे कोई इसको प्रॉब्लम है। तो ब्रोंकियल साउंड में हमने क्या पढ़ा कि लाउड होती है, हाई पिच साउंड होती है। एक्सपायरेटरी फेज इज मोर देन एक्सपायरेटरी फेज हियर्ड ओवर द ट्रेकिया। ट्रेकिया पे सुनाई देगी। अगर और कहीं सुनाई देती है तो हमें कॉन्सोडिलेशन मिलेगा। अब नेक्स्ट है हमारा ब्रोंकियोवेसिकुलर साइन। ब्रोंकियोवेसिकुलर साइन जो होती है वो इंटरमीडिएट पिच की होती है, मतलब लो पिच की, बीच मीडियम पिच की होती है और इंटरमीडिएट ही इसकी इंटरमीडिएट पिच की होती है ये। और जो लाउड होता है वो इंटरमीडिएट होता है। ओके। और जो इसमें इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी का जो ड्यूरेशन होता है वो इक्वल होता है। जैसे कि यहाँ हम देखेंगे कि जो इंस्पायरेटरी फेज होती है और जो एक्सपायरेटरी फेज होती है वो इक्वल होती है। इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी फेज इक्वल मिलेगी हमें। सेकंड पॉइंट हमने कंप्लीट कर लिया। थर्ड पॉइंट देखेंगे हम कि जो हमें ये हियर कहाँ सुनाई, मतलब सुनाई कहाँ देती है। जैसे कि ब्रोंकियल साउंड हमें कहाँ सुनाई दे रही थी? ट्रैकिया के ऊपर। अगर हम ब्रोंकियोवेसिकुलर को देखेंगे एंटीरियरली। एंटीरियरली का मतलब पता होगा तो अच्छी बात है, नहीं मालूम तो मैं आपको बता देती हूँ। जो एंटीरियरली मतलब आगे की साइड, आगे की साइड मतलब जो अपना एब्डोमेन का जो साइड होगा उसको हम कहते हैं एंटीरियरली। एंटीरियरली हमें कहाँ दिखाई देती है? फर्स्ट एंड सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस। फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस पे हमें ये सुनाई देगी। और पोस्टीरियरली मतलब बैक की साइड, बैक में कहाँ सुनाई देती है? बिटवीन द स्कैपुला, स्कैपुला के बीच में। जैसे कि बैक हम पीछे देखेंगे, पीछे देखेंगे जैसे कि हमारे ये स्कैपुला है, इन दोनों के बीच में हमें जो ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड सुनाई देती है। और फ्रंट में हमें कहाँ सुनाई देती है? आगे की साइड जो इंटर जो क्या है हमारा
इंटरकॉस्टल स्पेस है, फर्स्ट और सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस वहाँ सुनाई देती है हमें। कहाँ सुनाई देती है? फर्स्ट और सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस एंटीरियरली एंड स्केपुला पोस्टीरियरली। अगर इफ हियर्ड इन एनी अदर लोकेशन सजेस्टिव ऑफ कॉन्सोलिडेशन, अगर ये हमें कहाँ पर स्केपुला, बिटवीन द स्केपुला एंड फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस की अलग मिलती है, तो हम क्या करेंगे कि हम उसको कहते हैं हमें कॉन्सोलिडेशन, मतलब कि लंग्स में हमारे या फ्लूइड हो सकता है या पल्स या ब्लड, इनमें से कोई फिल होगा। कहाँ थर्ड था हमारा वेजिकुलार। वेजिकुलार जो होती है वो सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट और लो पिच साउंड। जो वेजिकुलार होती है हमारी सॉफ्ट होगी और लो पिच साउंड, मतलब थोड़ी कम स्लो सुनाई देती है। इंस्पायरेटरी फेज इज मोर देन एक्सपायरेटरी साउंड, मतलब इसमें जो इंस्पायरेटरी का ड्यूरेशन होता है वो एक्सपायरेटरी से ज़्यादा होता है। इंस्पायरेटरी इज मोर देन एक्सपायरेटरी। मेजर नॉर्मल ब्रोंकल साउंड, मतलब ये हमें ज़्यादा सुनाई देने वाली साउंड है। हियर ओवर मोस्ट ऑफ द लंग्स, हम मतलब जैसे कि ट्रैकिया को छोड़ के फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस और बिटवीन द स्केपुला को छोड़ के हम कहीं भी लंग्स को और हम एंटीरियरली पोस्टीरियरली देखेंगे तो हमें वेजिकुलर साउंड ही सुनाई देती है। तो ये होगी हमारी वेजिकुलर साउंड। पहले हमने कौन सा पढ़ा? ब्रोंकियल साउंड। सेकंड ब्रोंकियल साउंड में हमने क्या पढ़ा कि हमें कहाँ सुनाई देती है? ट्रैकिया के ऊपर। एक्सपायरेटरी फेज इज मोर देन इंस्पायरेटरी फेज। फिर हमने पढ़ा ब्रोंकियोवेजिकुलर साउंड, इस उसमें जो था इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी फेज हमारा इक्वल था, और जो हमें सुनाई देती है फर्स्ट एंड सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस एंटीरियरली एंड बिटवीन द स्केपुला पोस्टीरियरली। और वेजिकुलर साउंड जो थी जो है इसमें हमें इंस्पायरेटरी फेज इज मोर देन एक्सपायरेटरी साउंड, और हमें कहाँ सुनाई देती है? हियर ओवर मोस्ट ऑफ द लंग्स। अब हम स्टार्ट करेंगे एबनॉर्मल साउंड। एबनॉर्मल साउंड में हम सबसे पहले अपन देखते हैं क्रैकल। क्रैकल्स को क्या कहते हैं? रेल्स। जो क्रैकल्स होती हैं वो डिसकंटिन्यूस होती हैं, इंटरमिटेंट, नॉन म्यूजिकल और ब्रीफ साउंड। क्या होती है? डिसकंटिन्यूस, इंटरमिटेंट, नॉन म्यूजिकल, ब्रीफ साउंड। हियर्ड मोर कॉमनली विद इंस्पिरेशन, मतलब हमें ये इंस्पिरेशन में ज़्यादा दिखाई देती हैं। क्लासिफाइड एज फाइन और कोर्स, मतलब हमने इनको टू पार्ट में डिवाइड कर दिया है, फाइन और कोर्स में। नॉर्मल एट एंटीरियर लंग बेस, और जो नॉर्मल मिलेगी हमें कहाँ मिलेगी? एंटीरियर लंग बेस पर। क्रैकल कॉज्ड बाई एयर मूविंग थ्रू सीक्रेशन एंड कोलैप्स्ड एलोलाई, हमें क्रैकल्स कब मिलते हैं, मतलब हमें क्रैकल्स कब सुनाई देते हैं? क्रैकल्स हमें जब सुनाई देते हैं जब जो सीक्रेशंस होते हैं ईयर के साथ फ्लो होते हैं, एंड कोलैप्स्ड एलॉय, जो एलोलाई होती है हमारी वो क्यों कोलैप्स हो, क्यों कोलैप्स हो। और कब सुनाई देते हैं? जब हमारी एयर मूविंग थ्रू सीक्रेशंस, और हमारे जो सीक्रेशंस हैं ईयर के साथ फ्लो होंगे तो हमें ये जब सुनाई देंगे, और कॉलर्स एलोलाई के साथ एसोसिएटेड, मतलब ये होते क्यों हैं? क्रैकल होते क्यों हैं? जब ईयर मूविंग थ्रू सीक्रेशन, जो ईयर है मूविंग के सीक्रेशन के थ्रू मूव हो रखी हो, और कॉलर्स एलोलाई, इस वजह से ये होते हैं, मतलब कॉज इनका ये है। एसोसिएटेड कंडीशन कौन कौन सी होती हैं इनके साथ, मतलब किस किस कंडीशन में हमें ये दिखाई देती हैं? जैसे कि हमें लंग्स में पल्मोनरी इडीमा और अर्ली CHF क्या होता है? कार्डिक हार्ट फेलियर। PNA मतलब निमोनिया। इन तीन कंडीशनों में हमें क्रैकल्स दिखाई देते हैं। कौन कौन सी में? पल्मोनरी इडीमा, अर्ली CHF, PNA निमोनिया। इन तीन कंडीशन में हमें दिखाई देते हैं, और इंस्पायरेशन के साथ हमें ज़्यादा सुनाई देंगे क्रैकल्स। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे विजिंग। विजिंग जो होती है वो कंटिन्यूस हाई पिच म्यूजिकल साउंड, म्यूजिक कैसी होगी, और लार्जर देन क्रैकल, क्रैकल से लॉन्गर होती हैं। हिज क्वालिटी मतलब सीटी, जब सीटी आपने बजाई हो कभी तो इसकी जो क्वालिटी होती है वो जो इसकी जो आवाज़ होती है वो सीटी जैसी होती है। हियर्ड विद एक्सपायरेशन, जब हम एक्सपायर करते हैं ये हमें जब सुनाई देती है, ठीक है। और कैन बी हियर ऑन इंस्पायरेशन, ये इंस्पायरेशन में भी कभी कभी हमें सुनाई दे सकती है, पर मोस्टली टाइम हमें जब हम एक्सपायर करते हैं जब हमें सुनाई देती है।
जब हम पेशेंट से कहेंगे कि अब एक्सपायर करो, मतलब सांस को छोड़ो, जब हमें ये सुनाई देगी। प्रोड्यूस व्हेन एयर फ्लो थ्रू द नैरोड एयरवे, ये कब मतलब क्यों होती है? जब हमारी जो एयर है नैरो एयरवे से, मतलब जो पतली एयरवे नैरो एयरवे होती है वहाँ से फ्लो होती है, जब हमें वी सुनाई देती है। और इसके साथ जो एसोसिएटेड कंडीशंस होती हैं वो कौन कौन सी हो सकती हैं? एजमा, एजमा में सुनाई देगी हमें ये, और सीओपीडी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज में सुनाई देती है। कौन कौन सी में? एजमा और सीओपीडी में हमें सुनाई देती है। थर्ड हम पढ़ते हैं रोंकाई, एब्नॉर्मल साउंड में हम थर्ड पढ़ेंगे रोंकाई। रोंकाई जो होती है वो लो पिच स्नोरिंग क्वालिटी, मतलब जब हम कुछ चीज़ सूंघते हैं उस जैसी क्वालिटी की होगी। कॉन्टिन्यूस म्यूजिकल साउंड कैसी होती है? लो पिच स्नोरिंग क्वालिटी कंटिन्यूस म्यूजिकल साउंड। प्रोड्यूस व्हेन ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ लार्ज एयरवे बाय सीक्रेशंस, मतलब हमें ये क्यों सुनाई देती है? जब लार्ज एयरवे में कुछ सीक्रेशन जो है फंस गए हों तब हमें सुनाई देती है। कब सुनाई देती है हमें ये? जब हमारे लार्ज एयरवे जो होते हैं उसमें सीक्रेशंस ऑब्स्ट्रक्ट हो गए हों, जब हमें ये तब होती हैं। और इसके साथ जो हमें कब सुनाई देती है, मतलब किस किस कंडीशन में हमें सुनाई दे सकती है ये? एक्यूट ब्रोंकाइटिस, किसमें? एक्यूट ब्रोंकाइटिस में हमें ये सुनाई देगी। अब है फोर्थ है स्ट्राइडर। स्ट्राइडर क्या होती है? इंस्पायरेटरी फेज, मतलब हमें जब इंस्पायरेटरी फेज में ये सुनाई देती है। म्यूजिकल वीज होती है ये, और लाउडेस्ट ओवर द ट्रैकिया, ट्रैकिया के ऊपर ही हमें सुनाई देती है। किस किस कंडीशन में ये हमें सुनाई दे सकती है? इनहेल्ड फॉरेन बॉडी, अगर आपने कोई फॉरेन बॉडी लंग्स में आपके चला गया है तो ये जब हमको ये जब सुनाई देगी। कौन सी? स्ट्राइडर। इंस्पायरेटरी फेज में सुनाई देती है, म्यूजिकल वीज होती है, लाउडेस्ट ओवर द ट्रैकिया, और किस किस कंडीशन में हमें सुनाई देती है? इनहेल्ड फॉरेन बॉडी। और लास्ट है हमारा प्लूरल लव, ये कैसी होती है? फीचर पहले इसके हम फीचर पढ़ लेते हैं। ये डिसकंटिन्यूस या कंटिन्यूस दोनों हो सकती है। ब्रश साउंड, ब्रश करते हैं ब्रश जैसी इसकी साउंड होती है। हियर ड्यूरिंग बोथ इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी फेज, ये दोनों में सुनाई देती है। इंस्पायरेटरी फेज जब हम इंस्पायर करते हैं और जब हम एक्सपायर करते हैं दोनों में हमें ये सुनाई देती है। क्यों सुनाई देती है? अकर व्हेन प्लूरल सरफेस आर रब अगेंस्ट ईच अदर, जब प्लूरल जो सरफेस होते हैं हमारे, एक होता है प्लूरल पराइटल और एक होता है विसरल सरफेस, दो सरफेस होते हैं लंग के, एक होता है पराइटल और एक होता है विसरल। जब दोनों सरफेस आपस में रब करेंगे तब ये हमें सुनाई देती है। और किस किस कंडीशन में हमें ये मिल सकती है प्लूरल रब? कोई आपसे पूछे कि किस किस कंडीशन में प्लूरल रब मिल सकती है? एक होता है प्लूरल इफ्यूजन और एक होता है पीटीएक्स न्यूमोथोरैक्स, इस दोनों कंडीशन में हमको ये मिल सकती है। तो हमने आज पढ़ लिए ब्रीथ साउंड, ब्रीथ साउंड में हमने पढ़ी नॉर्मल और एबनॉर्मल साउंड। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करें ज़रूर। थैंक यू।